বিজয়ঙ্কর বাবু আমার কলিগ ছিল। যত আমার ত্রিপুরারের প্রিয়তা দাসী আছেন এখানে, আমি অনেকদিন পরে একটা স্পিচ দিতে আসছি। এত বেশি কাজ করেছি আগে, মেরে পাস ইতনা মেটিরিয়াল হারাজা কে টাইম সে কি আপ লোগো কো জো আপ পড়ে লিখে হ্যায়, জো আপ হিন্দি সমঝতে হ্যায়, বাঙালি ভি সমঝতে হ্যায়, আর হমকো আদত হ্যায় আপনে আপকো স্পষ্ট করনে কে লিয়ে, ক্যোঁকি জো হম অভি ইয়াহ বোলেঙ্গে, ইয়াহ পর স্টেট ইন্টেলিজেন্স, আর্মি কা ইন্টেলিজেন্স কিস ঢঙ্গ সে দিল্লি কো হামারি বাত পৌঁছায়েগা, কিস ঢঙ্গ সে সমঝায়েগা, ও মেরা ডিউটি হ্যায়, ক্যোঁকি হম মেম্বার অফ পার্লামেন্ট থে, মহারাজা সাহেব ভি থে, মেরে হাজবেন্ড আর মে অ্যাসেম্বলি মে ভি থি, হমনে জো জো কাম আপকে লিয়ে কিয়া, জো জো হমনে পার্লামেন্ট মে মুদ্দা উঠায়া, জো জো 1950 সে ভারত সরকার নে এক স্ট্যান্ড লিয়া থা কি ত্রিপুরা এক রিস্ট্রিক্টেড এরিয়া হ্যায়, আর 1995 মে থিনার লাইন পারমিট রিস্ট্রিক্টেড এরিয়া পারমিট উঠায়া গয়া। মে মাননীয় প্রধানমন্ত্রী মাননীয় অমিত শাহ জি সে আর জো জো হামারে সামনে ডিবেট করনা চাহতে হ্যায়, মে উনকো আপনা জবাব দে সকতি হুঁ। ত্রিপুরা মে ইনার লাইন পারমিট নহি থা, রিস্ট্রিক্টেড থা, অটোনমাস ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিল থা, অটোনমাস ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিল ট্রাইবাল রিজার্ভ থা, জব লোগ অন্দর আনে লগে ভারত কে সিকিউরিটি ফোর্সেস স্টেট ইন্টেলিজেন্স কো ভারত কে ডিফেন্স ফোর্সেস কো ওয়াহা পর ইললিগাল মাইগ্রেন্টস কো আনে নহি দেনা চাহিয়ে থা, আর সরকার কো উনকো জমিন নহি দেনা চাহিয়ে থা। হামারে সংবিধান মে ট্রাইবলস কে জমিনো কো প্রোটেকশন দিয়া গয়া। দশরথ বাবু অলসো রেজ দ্য সেম ইস্যু, ট্রাইবাল ল্যান্ডস ক্যান নট বি অ্যালিয়েনেটেড। হাউ ডিড দ্য গভর্নমেন্ট অফ ইন্ডিয়া, হাউ ডিড দ্য ইন্টেলিজেন্স ফোর্সেস অ্যালাউ দি ইললিগাল মাইগ্রেন্টস টু কাম ইন অ্যান্ড গিভ দেম ল্যান্ড ইন দ্য অটোনমাস ডিস্ট্রিক্ট? দ্যাট ইজ মাই ফার্স্ট লিগাল কোয়েশ্চেন। শুধু আমি মাত্র লিখেনি, আমি হোম কমিটিতে যাইতে তো যারা যাইতে চাই, প্রথম এটা আমার কথা, ইন্ডিয়া ইজ আ সফট কান্ট্রি। আমার দেশে সবে আসতে পারে, তবে ত্রিপুরাতে আমরা চাই ছেলে মেয়ে আপনার জায়গা জমিন ওরা দখল যদি করে নেয়, আপনার কিটা মানবেন? উইল অমিত শাহ, উইল দ্য প্রাইম মিনিস্টার অফ ইন্ডিয়া টেল মি হাউ ক্যান হি উইদাউট রিপিলিং দ্য অটোনমাস ডিস্ট্রিক্ট কাউন্সিল? সব জায়গাতে তুমি সারা ভারতের যেখানে ট্রাইবাল রিজার্ভ আছে, ছত্তিশগড়ে আছে, মধ্যপ্রদেশের আছে, ঝাড়খণ্ডে আছে, আপনার নাগাল্যান্ডের আছে অলরেডি ট্রাইবাল স্টেট, মণিপুরের আছে, ত্রিপুরাতে আছেই, 1940 থেকে আমরা ট্রাইবাল রিজার্ভ,
মহারাজা বীর বিক্রম বানিয়েছিলেন। কেন বানিয়েছিলেন? কেন উনি দেখেছেন আমেরিকাতে যে দুর্দশা আদিবাসীর যারা থাকে, উনার এরকম অবস্থা, তারা একদম গরিব নিহত। আজকেও সে প্রবলেম আমেরিকাতে আছে। সারা ভারতে যত এসটি, যত যা এসটি যে যে রাজ্যে আছে, সব জায়গাতে আপনারা ভর্তি করে দেন বিদেশিকে। এই প্রশ্ন, যারা পড়ালেখা করেছে, যারা এমএ বিএ করে রিসার্চ করছেন, যারা পার্টি পলিটিক্স করছেন, অ্যাবলিশ সারা ভারতে, রিমুভ অল রিজার্ভেশন ফর অল ট্রাইবাল এরিয়াস, অল অটোনমাস এরিয়াস, ওয়াই অনলি ত্রিপুরা শুড বি টার্গেটেড? কেন শুধু ত্রিপুরাতে? আপনারা বিশেষ করে একটা ভাজপা গভর্নমেন্ট বানাবার জন্য আপনার সিটিজেনশিপ বিল আপনি নিয়ে আসছেন। ওয়াই নট ফর ঝাড়খণ্ড, ওয়াই নট ফর মধ্যপ্রদেশ, ওয়াই নট ফর নাগাল্যান্ড, ওয়াই নট ফর মিজোরাম, ওয়াই নট ফর আসাম? অনেক জায়গা আছে, ছোট ছোট জায়গা আছে যেখানে আমরা আদিবাসী, সমস্ত ভারতের আদিবাসীকে একটা সুরক্ষা, সুরক্ষিত জায়গা আছে। এটা হলো মূল প্রশ্ন। আমি চিঠি লিখেছিলাম 1996-এ ইন্দ্রজিৎ গুপ্তাকে, হোম মিনিস্ট্রি গভর্নমেন্ট অফ ইন্ডিয়া। আই ওয়ান্ট টু নো, আমি জানতে চাই কতজন ত্রিপুরারের ট্রাইবালরা এখন ভূমিহীন ডিউ টু কিসের কারণে, বা দ্য এরিয়েশন অফ ল্যান্ড ডিউ টু গভর্নমেন্ট প্রজেক্ট, তেলিয়া বরাদ বরাদ হলো, ডুম্বুর বা হলো, আপনারে অনেক জায়গা রেলওয়ে লাইন হলো, কতজন ট্রাইবালকে ভূমিহীন করা হয়েছে, কতজন ঝুমিয়া আছে যারাকে ক্ষতিপূর্ণ দেওয়া হয়নি? আপনার পড়ালেখা করে কি লাভ? হোয়াট ইজ দ্য ইউজ অফ ইউর এডুকেশন? আপনার যদি এটাই না বুঝেন, এটা কোন ভোট ব্যাংক পলিটিক্স আমার জন্য না। আমার ভারত মাকে আমি নমস্কার করি, ভারত আমার মা। এই হাতে আমরা জানা দিয়েছি সমস্ত ভারতের সঙ্গে আমরা মিশে গেছি, প্রায় আবার দ্য সেম টাইম যত জায়গায় ত্রিপুরাতে আছে, চার ডিস্ট্রিক্ট আমরা বাংলাদেশের আছে, চট্টগ্রাম, নোয়াখালী, সিলহেট এবং ব্রিটিশ ত্রিপুরা ডিস্ট্রিক্ট। ভারতের সরকার এটা মানল, যে সবে বিভাজন হয়েছে পাকিস্তান মানল, এবং বর্তমান বাংলাদেশও মানে, কেন এটা চুক্তি হয়েছিল মহারানী রাজমাতার কাঞ্চন প্রভা দেবীর থেকে সাইন করা হয়েছে। ইট ইজ মাই প্রাইভেট প্রপার্টি, এটা আমার নিজস্ব সম্পদ করে পাকিস্তান মেনেছে। আমরা কিনেছি এই 1772-এ, কি ওর আগে সম্ভব, 50,000 টাকা দিয়ে আমরা কিনেছি চট্টগ্রাম, আবার ফিরে কিনতে হয়েছে শ্রীহট, সিলহেটকে কিনেছি 48,000 রুপি, আমরা কিনেছি নোয়াখালী 48,000 রুপি দিয়ে, আমরা কিনেছি কুমিল্লা এবং ব্রাহ্মণবাড়িয়া এরিয়া 50,000 টাকা দিয়ে। কেন ত্রিপুরার অনেকবার আমরা সীমা বর্মা পর্যন্ত গেল, এই দিকে সুন্দরবন দিকে গেল, ওই দিকে আমরা আহোম রাজার পর্যন্ত জায়গাতে আমরা নিয়েছি। যে সময়ে ভারতের আকবর আইনি বলছে ভারতের 9 কোটি সংখ্যা, ওই সময়ে
उस वक्त जिस वक्त भारत में 9 करोड़ संख्या थी त्रिपुरा राजा के पास 5,000 नौकर था, 120 लाख सेना थी, इन्फेंट्री थी। आपके ऐसे इतिहास को आप बहा दे रहे हैं। त्रिपुरा शाह का मतलब क्या है? जितने हमारे त्रिपुरा के लोग हैं, हमारी जाति आदिवासी है, हम इनको मानते हैं, मगर हमारे पास पुराने अच्छे बंगाली भी हैं, मगर हम आप रोज वोट के लिए नए नए आदमी को घुसाएंगे, हम इसको मानने को राजी नहीं है। 1980 दंगा, दिनेश सिंह कमेटी हुआ, हम पॉलिटिक्स में नहीं थे। मेरे छोटा सा बच्चा उस वक्त अभी महाराजा 1.5 साल का, उस समय 1980 का दंगा हुआ, नितेश बाबू ने झूठ बोला 19 मई में, मेरे विरुद्ध बोला कि महारानी उग्रपंथी है, वो शिलांग जाती है, मिशनरी लोगों के साथ मिलती है और उग्रवाद लोगों से मिलती है। ऐसा झूठ जब महाराज आए 20 तारीख को हमसे कहा, हंस के कहा, तुम तो अब न्यूज में हो गए। नहीं, अखिल देवनाथ आज भी हमको याद है, आमरा बंगाली का जो मूवमेंट किया, जिसने कंचनपुर में खून कराया, जिसने पूरे त्रिपुरा में आग लगाया, वो सीपीएम पार्टी ने हाथ मिलाया, किसके साथ मिलाया? आमरा बंगाली के साथ। आमरा बंगाली का मतलब क्या है? हम बंगाली, बाकी तुम लोग सब बाहर के, ये परिभाषा, ये कम्युनल नहीं है, ये क्या प्रेम की भाषा है? हमको आदमी मालूम है कौन कौन लीडर जो अभी बीजेपी में है। 11 ट्राइबल्स की हत्या यही मोहनपुर में किया, जैसे कि सरदारों को एंट्री चेक रायट्स हुए 1984 में, अभी सज्जन कुमार को जेल हो गया, जगदीश टाइटलर, ये लोग सब घबराए हुए। हम जानते हैं कौन पुलिस वाला, कौन अभी का जो एमएलए या मंत्री या जो भी है, किसने उचकानी दिया, ये है सत्य। मुझे कभी भी गद्दी की लालच नहीं थी और मैं समझती हूं सत्य से ज्यादा बड़ा, ये हमारा धर्म हमको समझाता है, ये हमारे माता पिता ने समझाया, क्योंकि अगर देश है तो सब कुछ है, देश नहीं है तो कुछ नहीं है, हम अकेले कुछ नहीं कर सकते। आप लोगों का साथ चाहिए, आप लोगों को समझाना मेरा धर्म है, हम नहीं समझाएंगे तो आपको कोई नहीं बताएगा। हम रेवेन्यू के मिनिस्टर थे, हमने इंट्रोड्यूस किया ट्राइबल कस्टमरी पर्सनल लॉ, जातियों धार्मिक एवं सामाजिक आईन, हमने लाया 6th अमेंडमेंट ऑफ ट्राइबल एलिनेटेड लैंड्स, और उसको सीपीएम ने उसको नहीं, यूनानिमसली हम लोगों ने पास किया था, सीपीएम ने, हमने सबने कांग्रेस से मिलके, मगर 1994-96 पे उसको डाइल्यूट किया, उस बिल को डाइल्यूट करके इन लोगों ने लाया। तो कहां से प्रोटेक्शन, कौन सा प्रोटेक्शन? किसी का सर्वे लिखा है कि वो टेररिस्ट है? नहीं, बांग्लादेश से हमारा बहुत प्यार है, शेख हसीना मेरी बंधु है, मेरी छोटी बहन है, शेख मुजीब को हम
सम्मान देते हैं, मगर त्रिपुरा को दांव में लगा के त्रिपुरा के इंटरेस्ट को हम खोना चाहे अगर वो हम नहीं करें। मैं तैयार हूं, आ जाए नरेंद्र मोदी साहब, हमारे प्रधानमंत्री हैं, हम तैयार हैं, कोई भी भाजपा का मंत्री हमारे साथ एक मंच में, नेशनल मंच में हमसे बहस करे। मेरे पास सब कागज, ये जो कागज है ये हमारी तपस्या है, ये हमारा काम है, इसमें हमारे महाराज स्वर्गीय वीर विक्रम ने बहुत काम किया। दशरथ बाबू ने कहा है हटाओ, उन्होंने भी कहा, ये नहीं कि उन्होंने प्रश्न नहीं किया। तो आप कैसे बोल सकते हैं कि आपके लिए, देश के लिए आपको नहीं लड़ना चाहिए? आप भेजिए अपने MLA को, बोलिए अगर तुम हम लोगों का हित नहीं देख सकते, भारत माता का हित नहीं देख सकते, तो हम लोग बहिष्कार करेंगे तुम्हारा, हम तुम लोगों को नहीं जीतेंगे। Now for the media, I would like the media not to twist, not to tell lies, not to misguide the public. This is your profession, this is your religion, that you will report honestly, सच्चे भावनाओं से, सच से आप इसको रिपोर्टिंग करेंगे। जो ट्राइबल रिजर्व था वीर विक्रम महाराज का बनाया हुआ 1995 तक, आपने कैसे वहां पर इस फोरेस बॉर्डर में लोगों को आपने बैठाया, किस आइन से? अब जब एक बार किसी को आप बैठा देते हैं, हमारी जमीन खुद एंक्रोच हो जाती है, आप कहते नहीं आइन अनुसार नहीं। आपका पूरा PWD रोड, आपका जितना रास्ता है वहां एक कुर्सी रख देता है आदमी, जमीन एंक्रोच कर लेता है, दुकान बना लेता है और डरता है MLA, अरे कैसे भगाएगा इसको, हमारा वो चला जाए, बंगाली है तो बंगाली एरिया में डरेगा, ट्राइबल में तो इतना है नहीं बिजनेस माइंड। तो ये प्रैक्टिकल सत्य, इसको मानिए। हमारे देश के अंदर बहुत से हम लोग बाहर के लोग को लाए हैं, मगर खाली त्रिपुरा को ही केंद्र मत करिए। त्रिपुरा का डेमोग्राफी, त्रिपुरा की संख्या, त्रिपुरा ट्राइबल्स की संख्या को कमा के आपने बंगाली को भी बेकूफ बनाया। एम्प्लॉयमेंट नहीं है, नौकरी नहीं है, हमारा त्रिपुरा का कब बना कभी चीफ मिनिस्टर? अभी बना है जिष्णु करता और डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर, हमारा जो भी आया बाहर से आया वही बना चीफ मिनिस्टर, जो बाहर से आया 2 साल के अंदर मंत्री बन गया। कभी आपने सोचा, कभी प्रश्न किया आपने नेताओं को प्रश्न किया? कोई भी देश में कहीं भी बाहर से आए हुए आदमी MLA नहीं बन पाते जब तक 5 साल नहीं होते। अनफॉर्चुनेटली इट इज आवर टाइम, बट मेरा संदेश है, जो कल हम माधव बारी में गए, ये जो बच्चों को हमने देखा, मुझे क्या पॉलिटिक्स करना, हमको आप क्या दे सकते हैं, क्या दे सकते हैं, हमको प्यारी तो दे सकते हैं, सम्मान ही दे सकते हैं, और इससे बड़ा कोई चीज नहीं। हम भी तो भूमिहीन है, जब युद्ध हुआ भारत का और पाकिस्तान का, मेरे हस्बैंड ने, मेरा महाराजा ने, किरीट विक्रम महाराजा ने 1965 में बहुत से बांग्लादेशी आए, उस वक्त आर्मी को पूरा जमीन दिया बिना लिखा पढ़ी किए। 1975 का वॉर हुआ, हम लोगों ने उस जमीन को दिया, हम लोग को 6 रुपया
₹5 पर एकड़ मिलता था। ये हम रिकॉर्ड के लिए आपको बोल रहे हैं। मेरे पास आइए, कागज लीजिए, डिफेंस मिनिस्ट्री में चलिए, दिल्ली चलिए, हम आपको दिखा देंगे। यह है सत्य। इस सत्य को हम स्वीकार करना पड़ेगा, हमको इस झूठ को भी स्वीकार करना पड़ेगा। मेरे पूजनीय महाराजा वीर विक्रम का एक स्टैच्यू बना दिया, किसका? फाइबर ग्लास। कहीं कोई फाइबर ग्लास का बनाते हैं? नेताजी सुभाष चंद्र बोस, बाकी जो जो पूर्व बंग के नेता है उनका आपने कैसा बनाया? ब्रॉन्ज का बनाया, लोहा का बनाया। आप अगर सम्मान नहीं दे सकते मत करिए। ये एक लोग कहते हैं उनका चेहरा भी वैसे ही, हम जानते हैं। हमसे पूछा भी नहीं गया, व्हाट इज अ फाइबर ग्लास? टेम्पररी। वही सुदीप राय बर्मन, जिसका बाबा कुमिल्ला से आया, हमारा वकील भी थे, बहुत अच्छे आदमी थे। उनके लड़के ने असेंबली में लाया कि ये अगरतला एयरपोर्ट बनना चाहिए। उनको क्या चोट लगता है? 1939-40 में जब महाराजा वीर विक्रम ने, जब पूरे भारत में खाली 7 एयरपोर्ट थे, तब उन्होंने बनाया एयरपोर्ट। और क्या कहा? एक समय आएगा त्रिपुरा में जब स्वर्ण की जरूरत होगी, जब नमक का जरूरत होगी, ये भी लाना पड़ेगा, ये भी फ्लाई करके लाना पड़ेगा। तो ऐसा बहुत बात है, बहुत सा पॉलिटिकल बात है जिसको आप लोग शायद नहीं जानते हैं। मेरा बोलना शेष नहीं होगा, मगर अगर हमारे यहाँ पर स्टेट में अगर वो और आदमी ले आते हैं, तो हमारा आप लोगों से एक अपील है कि आप करिए, नागालैंड का जो स्पेशल पोजीशन है उसको आप हटाइए, झारखंड का ऑटोनोमस डिस्ट्रिक्ट को हटाइए, मध्य प्रदेश का 5th शेड्यूल एरिया है उसको हटाइए। जहां जहां जब वोट चाहिए तो ट्राइबल वोट। आप लोग में एकता होना चाहिए, पढ़ाई लिखाई करना चाहिए। हम नहीं कहते हैं आपको ऐसा स्थिति ला